family, welcome to my channel. It's Chris Sigdar. So आज का ब्लॉग है आपका बेस्ट पिकनिक स्पॉट इन रांची। तो हम लोगों को ये जगह बहुत ही मुश्किल से मिला है क्योंकि सौरभ भैया तो वियतनाम में रहते हैं और अभी वो आए हुए हैं छुट्टी पे, तो उन्होंने ये प्लेस ढूंढा है। तो ये जगह का नाम है मंगरदाहा मुट्टा, जो कि आपको ओरमांझी में है। तो आप जैसे ही ओरमांझी चौक पहुंचते हैं, ओरमांझी चौक से आपको राइट लेना है धनबाद के रास्ते पे, और धनबाद के रास्ते में जैसे आप थोड़ा सा आगे बढ़िएगा तो उसमें लेफ़्ट साइड में आपको एक बोर्ड नज़र आएगा जिसमें साफ साफ अक्षरों में लिखा हुआ है गिद्ध प्रजनन केंद्र और मगरमच्छ संरक्षण केंद्र। तो जगह वही है, बस क्या है कि हम लोगों ने ऐसा किया है कि उससे थोड़ा सा दूर, थोड़ा अंदर एक नदी है, वहाँ पे जाके एक्सप्लोर किया। तो चलिए वीडियो के साथ बने रहिए और देखिए कि आखिर इस
मंगरदाहा, ये ओरमांझी में है। ये गिद्ध प्रजनन केंद्र और आपका मगरमच्छ प्रजनन केंद्र के अंदर में ये छोटा सा नदी है, बहुत ही खूबसूरत है। आप यहाँ पे पिकनिक मनाने के लिए आ सकते हैं, देख सकते हैं कितना ही खूबसूरत प्लेस है और चारों तरफ ट्रांसपेरेंट वाटर है। आप यहाँ पे आराम से नहा सकते हैं। हम लोग आज सुबह से शाम हो गया, बहुत सारे मस्ती किए, चिकन रोस्ट किए और यहाँ पे सौरभ भैया कहाँ गए? इधर इधर सौरभ भैया भी है साथ में। I can't fix feels heavy on your chest. I wish I could carry the weight all on my back. Colors now faded. There's only so much hope in that. I can't do what I'd rather lose than lose you. Do what you gotta do, what you gotta do to be you. Do what you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest. I'll keep waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you again. ओरमांझी ब्लॉक चौक से आप जैसे आगे बढ़ते हैं, जैसे कि मैंने हनुमान फॉल के लिए जो रास्ता चुना था, रास्ता सेम है, बस आपको थोड़ा सा दूर आगे जाने के बाद एक आपको बोर्ड नज़र आएगा, गिद्ध प्रजनन केंद्र, उसी से आपको लेफ़्ट ले लेना है। और यहाँ पे अब अंदर घुसेगा तो यहाँ पे जितने भी गिद्ध थे उन्हें निकाल दिया गया है और जितने भी मगरमच्छ थे उन्हें आपको शिफ्ट कर दिया गया है ओरमांझी जू पे। तो आप देख सकते हैं ये कितना खूबसूरत प्लेस है। आप यहाँ पे आ सकते हैं, बहुत ही क्लीन वाटर है, आप यहाँ पे नहा सकते हैं, बहुत ही अच्छा जगह है। तो मैं, मेरा फ्रेंड रेहांस और सौरभ भैया, हम लोग तीनों यहाँ पे आए हुए थे और फिर से मस्ती कर रहे हैं। देखिए अभी सौरभ भैया नहा चुकी है, रेहांस नहीं नहाया। तो हम लोग तो बताइए कैसा लगा ब्लॉग, और इस चैनल पे नए हैं और अगर आपको इसी तरह के wanderlust वीडियो चाहिए, इसी तरीके का आपको जगह पे जाना है, देखना है ब्लॉग कैसा लगता है, तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।